बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह पाक से दुआ है कि आप सब खैर आफियत से हों, खुशबाश हों। तो व्यूअर्स, सर्दियां आ रही हैं और सर्दियों के कपड़ों के लिए आपको स्लीव्स के डिज़ाइन चाहिए। अगर आप कफ वाले स्लीव डिज़ाइन बनाना चाह रही हैं तो उसके लिए इस वीडियो में आपको बहुत से आइडियाज़ मिल जाएंगे। तो वीडियो के एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में आपको सारे के सारे जो स्लीव्स हैं वो कफ के साथ डिज़ाइन किए हुए नज़र आएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि आपके लाइक करने से, अच्छे अच्छे कमेंट करने से हमारी हौसला अफजाई होती है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मोस्ट वेलकम। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। ये जो कफ वाले स्लीव्स हैं ये सर्दियों में बहुत पहने जाते हैं, क्योंकि ये गर्म सर्दी नहीं लगती इसको पहनने से, स्लीव्स को। अगर आपको कोई भी डिज़ाइन अच्छा लग रहा है कफ का तो आप उसका स्क्रीनशॉट लेकर अपने टेलर से बनवा सकते हैं। इस वीडियो में आपको हर तरह के कफ के डिज़ाइन नज़र आएंगे, जिनको मुख्तलिफ़ तरीके से डिज़ाइन किया हुआ है। लेसिस के साथ भी हैं, बटन के साथ भी हैं, पिंटिक के साथ डिज़ाइनिंग भी है। तो जो भी आप बनाना चाहती हैं आपको सारे के सारे आइडियाज़ मिलेंगे इस वीडियो में। ये देखिए, लेस और पिंटिक के साथ है कफ डिज़ाइन, और इसके ऊपर भी बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बना हुआ है। अगर आपको पीछे से आवाज़ें आ रही हैं तो उसके लिए माज़रत। ये देखें जी, बहुत ही प्यारा कफ डिज़ाइन बना हुआ है। चलिए जी, वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।